तो जय जगन्नाथ सांगवान तो आज आसलु गोटे गोदरेज जोटा रोज आम फ्रंट लोड फ्रंटर वाशिंग मेसीन कम्प्लेन था से चेक करने आसलु। तो ये कस्टमर लोकेशन पहुँच जाइलु। तो पहुँचला देखिए मेसीन टाक ऑन करूँ। तो मेसीन टाक ऑन कर सारा जो वाश ड्रम रोचे ड्रमटा बहुत स्लो बुलिया सहित ये गोटा साउंड आसूँ जो साउंडटा कि मेसीन भितर बहुत जोर आसूँ। तो यहाँ आम चेक चेक कर सारापर तार जो जिनस खराब अच्छी से जिन पकड़ापी कस्टमर को कहूँ। तो कस्टमर भी राजी होते। तो आम नेक्स्ट दिन आसिक रिपेयर करके जीवु। तो जदि ये वीडियो कौन टेक्नीशियन भाई देखुए तो से निश्चय कमेंट कहे यार कौ जिनसा खराब अच्छे और कौटा रिपेयर हम। तो वीडियो जब आपको भल लगुव तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करा भूलें और फॉलो भी करदे। रोचे जय जगन्नाथ।